आप में से या मैं भी कभी कई बार इस चीज़ को मानता हूँ कि सरकार की तरफ से जो भी चीज़ें मिलती हैं ना, तो वो दुनिया के मानकों पर खरी उतरती है। ठीक है ना? ये मानते हैं अपन, पर ऐसा होता नहीं, सच में नहीं होता। होता है तो फिर थोड़े दिन पहले ही मैंने सरकारी अस्पताल में कफ सिरप, खांसी की दवाई दे रहे थे सरकारी अस्पताल में, उसकी वजह से कितने बच्चों की मौत हुई है और कितने बच्चे बीमार हुए। मध्य प्रदेश में 22 बच्चों की मौत हो गई। ये कुछ चीज़ें ज़रूर नहीं है कि भाई सरकारी अस्पताल में आपको दवाई दे वो प्रमाणिक है, वो दुनिया के मानकों पर खरी उतरे, ऐसा नहीं है। WHO, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसके बहुत सारे काम हैं, लेकिन एक काम ये भी है कि जो भी मेडिसिन कंपनी बनाती है ना, उसको सर्टिफिकेट देती है। वो सर्टिफिकेट क्या होता है, आप दवाई पर कोई भी दवाई देखते हो ना, उसके ऊपर लिखा होगा GMP, गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट। उससे ये पता चलता है कि ये कंपनी अच्छा प्रोडक्ट बना रही है। लेकिन अभी जो राजस्थान में मृत्यु हुई बच्चों की, उस पर भी ये GMP लिखा हुआ, इसका मतलब हम मान लें कि ये भी अच्छी। और मध्य प्रदेश में 22 बच्चों की मौत हुई है ना खांसी की दवाई की वजह से। वो क्या कंपनी WHO के जो GMP के सर्टिफिकेट से प्रमाणित नहीं है क्या? वो सर्टिफाइड नहीं है क्या? अगर नहीं है या है, उसका तो कारण आप खुद ही आंसर दे देना, है कि नहीं है। ठीक है ना? लेकिन अभी केंद्र सरकार भी एक्शन में आ गई है और सारी खांसी की दवाई है ना, कफ सिरप है, सारी एक बार के लिए बंद कर दी है। छोटे बच्चों को बिल्कुल देनी ही नहीं, मतलब एडवाइजरी जारी कर दी। लेकिन अभी तो सारे एक्शन में आ गए, लेकिन इतने बच्चे मौत हुए, उनका क्या? सवाल तो उठेगा ना। लेकिन देखते हैं अब क्या सरकार किस प्रकार व्यवस्था करती है आगे, क्या मतलब इन कंपनियों के लिए क्या लिखित में कुछ लेगी या नहीं, वो तो आगे का सवाल।